We ready? Yeah. है गाइस, तो कैसे हो आप लोग। आई थिंक आप सब अच्छे होंगे। ऐसी वीडियो बनाने के लिए आपको वीएन एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, जो आपको प्ले स्टोर से आसानी से मिल जाएगा। तो मैं वीएन एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। वीएन एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। तो सिंपली आपको प्लस वाले आइकन में क्लिक करना है, न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करना है, और गाइस यहाँ से आपको ये वाला वीडियो ऐड कर लेना है। इस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, तो वहाँ जाके आपको सिंपली इसे डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको फ़ोटो पे क्लिक करना है। गाइस यहाँ से आपको अपने 14 फ़ोटो ऐड कर लेने हैं। फ़ोटो ऐड करने के बाद आपको सिंपली एरो वाले आइकन में क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आपको नीचे स्क्रॉल करना है, और यहाँ पे आपको एक्सट्राक्ट ऑडियो में क्लिक करना है, जिससे कि वीडियो का ऑडियो बाहर निकल के आ जाए। उसके बाद आपको सिंपली बीट पे क्लिक करना है, और गाइस यहाँ पे आपको फर्स्ट बीट 3.18 सेकेंड में लगा लेनी है, बीट वाले आइकन पे क्लिक करके। अगली बीट आपको 3.73 सेकेंड में लगानी है। अगली बीट आपको 4.44 सेकेंड में लगानी है। तो गाइस आपको बीट का ड्यूरेशन मैं साइड स्क्रीन में दे दूंगा, तो आप उस हिसाब से बीट ऐड कर लेनी है। तो गाइस मैं जल्दी जल्दी कर लेता हूँ। गाइस बीट ऐड करने के बाद आपको सिंपली राइट पे क्लिक करना है। अब गाइस आपको थोड़ा फोटो लेयर को जूम कर लेना है, ताकि हमें एडिट करने में आसानी हो। अब गाइस आपको वीडियो को फर्स्ट वाली बीट तक स्प्लिट कर लेना है, स्क्रॉल करके और कैच वाले आइकन पे क्लिक करके। उसके बाद आपको वीडियो के सेकंड पार्ट को डिलीट कर देना है, और आपको थोड़ा और फोटो लेयर को जूम कर लेना है, ताकि हमें एडिट करने में आसानी हो। और आपको अगली बीट को अगले फ़ोटो तक रख लेना है, कुछ इस प्रकार। उसके बाद गाइस आपको फिर अगले फ़ोटो को अगली बीट तक रख लेना है। इस प्रकार गाइस आपको सभी फ़ोटो को बीट तक रख लेना है। मैं रख लेता हूँ जल्दी जल्दी। गाइस आपको लास्ट वाली फ़ोटो को म्यूजिक तक रख लेना है, और आपको जो भी फ़ोटो बचे उसको डिलीट कर देना है, और ब्लैक लेयर को भी डिलीट कर देना है। अब गाइस आपको सिंपली वीडियो के फर्स्ट में आना है। उसके बाद गाइस आपको फर्स्ट वाले फ़ोटो में आना है, एपेक्स में क्लिक करना है, और इसमें आपको जूम इन वाला इफेक्ट ऐड कर लेना है पार्ट से। उसके बाद आपको अप्लाई टू ऑल पे क्लिक कर देना है, जिससे कि ये इफेक्ट सभी में ऐड हो जाएगा, देख सकते हो आप। उसके बाद गाइस आपको बैक आना है, और जो भी है बैक की 3 क्लिप है, देख सकते हो आप। एक तो ये और ये। इसमें आपको थोड़ा एनिमेशन ऐड करना है, तो आपको स्क्रॉल करना है, जूम में क्लिक करना है, और यहाँ पे आपको जूम आउट वाला एनिमेशन ऐड कर लेना है, और राइट पे क्लिक करके बंद कर देना है। फिर अगले फ़ोटो में आना है, फिर जूम में क्लिक करना है, और इसमें आपको जूम इन वाला इफेक्ट ऐड कर लेना है। फिर अगले फ़ोटो में आना है, और इसमें आपको फिर से जूम आउट वाला इफेक्ट ऐड कर देना है, और राइट पे क्लिक करके बंद कर देना है। तो गाइज़ हमारा वीडियो बन के हो चुका है तैयार। तो सिंपली मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। We ready? Yeah. उसके बाद गाइज आपको सिंपली एक्सपोर्ट में क्लिक करना है, और राइट में क्लिक करके इसे एक्सपोर्ट कर लेना है। तो गाइज कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।